ये शहर मेरा घर है। भागो, सब कुछ टूट रहा है। बचाओ, कोई हमें बचाओ। पीछे रहो, मैं सब संभाल लूंगा। ये सिर्फ ताकत नहीं थी, ये हिम्मत थी। आज अगर हम जिंदा हैं तो सिर्फ तुम्हारी वजह से। हल्क हीरो बनना मेरी चॉइस नहीं। सच्ची ताकत वही होती है जो दूसरों की जिंदगी बचाए।